ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମମାନଙ୍କୁ ଗତକାଲିର କ୍ଲାସରେ ଯାହା ସବୁ ପଢ଼ା ଯାଇଥିଲା ତୁମମାନଙ୍କର ମନେ ରହିଯାଇଥିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ତାହା କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ଆମେ ଏରିଆ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଏରିଆ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ଅବଜେକ୍ଟ କିମ୍ବା ଟେକ୍ସଟରେ ଫିଲ୍ କଲର, ଟ୍ରାନ୍ସପାରେନ୍ସି ଏବଂ ବିଟ୍ ମ୍ୟାପ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ତୁମେ ଲାଇନ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି କ'ଣ ସବୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିବ? ଲାଇନ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଅବଜେକ୍ଟର ଲାଇନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ଡିଜାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ ଏବଂ ଏରୋ ଷ୍ଟାଇଲକୁ ମଧ୍ୟ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ଏନିମେଟେଡ଼ ଅପସନ୍ କେଉଁ ମେନୁବାରରେ ରହିଥାଏ ଏବଂ ଆମେ ଏହାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଏନିମେଟେଡ଼ ଇମେଜ୍ ଇନସର୍ଟ ମେନୁର ଭାଗ ଅଟେ ଏବଂ ଆମର ଚିତ୍ରକୁ ଆନିମେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏହି ଅପସନକୁ ଆମେ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ। ଆମେ ଏହାକୁ ସେତେବେଳେ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗୋଟିଏରୁ ଅଧିକ ଚିତ୍ରକୁ ଆମର ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ ଏବଂ ତାହାକୁ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ ବିନା ଆନିମେଟ୍ କରିଥାଉ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଟେକ୍ସଟ ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଟେକ୍ସଟ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଅବଜେକ୍ଟର ଟେକ୍ସଟକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ତୁମେ ୱିଡ୍ଥ, ହାଇଟ୍, ଟେକ୍ସଟ ଟୁ ବର୍ଡର ମଧ୍ୟରେ ସ୍ପେସିଂକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ଏହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ୱାର୍ଡ ରାପ୍ ମଧ୍ୟ ଲଗାଇ ପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କ୍ରପ୍ ପିକ୍ଚର ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଯେତେବେଳେ ଆମକୁ ଆମର ଚିତ୍ରର କିଛି ଭାଗକୁ କାଟିବା କିମ୍ବା କ୍ରପ୍ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ, ଆମେ କ୍ରପ୍ ପିକ୍ଚର ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟର ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମର ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆଜି ତୁମେ କ'ଣ ଶିଖିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋ ମେନୁର ରହିଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତୁମେ ଟୁଲ୍ସ ମେନୁର ଯେଉଁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଶିଖିବ ତାହା ହେଉଛି ମାକ୍ରୋ, ଏକ୍ସଟେନ୍ସନ୍ ମ୍ୟାନେଜର, ଅଟୋ କରେକ୍ଟ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋ ମେନୁର ଯେଉଁ ସବୁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ତାହା ହେଉଛି ଇଣ୍ଟ୍ରାକ୍ସନ୍, ସ୍ଲାଇଡ୍ ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ସନ୍ ଏବଂ କଷ୍ଟମ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କରିଦେଇଛ କି? ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ କିଛି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନସର୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ କିଛି ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ କର। ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଲାଇନ୍ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ତୁମ ନିଜ ଅନୁସାରେ ଏହାର ସ୍ଲାଇଡ୍ ଡିଜାଇନ୍ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଚିତ୍ରକୁ ଇନସର୍ଟ କର ଏବଂ ତାପର ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଡ୍ରଇଂ ତିଆରି କର ଏବଂ ତାହା ବିଷୟରେ କିଛି ଲେଖ। ଶେଷ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଖାଲି ରଖ ଏବଂ ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନସର୍ଟ କରି ସେଥିରେ ଫର୍ମାଟିଂ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ ନୂଆ ଆଣିବା ପାଇଁ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ଆଣି ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଏହି ସ୍ଲାଇଡ୍ଟିକୁ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ୍ କରିବା ପାଇଁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍କୁ ଯାଇ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ଟି ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ୍ ହୋଇଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଥିରେ କିଛି ଫର୍ମାଟିଂ କରିବା ପାଇଁ ଏବେ ଏଥିରେ ଆମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଚିତ୍ର ଏଠାରେ ଇନସର୍ଟ କରିବା।
एथिपई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर पिक्चर ऑप्शन को जाओ इठारे फ्रॉम फाइल उपरे गोटे थर क्लिक कर ये तुम्हें देखिपारिबो इठारे पिक्चर ऑप्शन रे बहुत गुड़े चित्र अच्छी इठारे गोटे चित्र को तुम्हें सिलेक्ट कर तापर ओपन उपरे गोटे थर क्लिक कर से चित्रटी तुम्हारे स्लाइड रे इनसर्ट होइजिबो सेपरि अनेक किसी फॉर्मेटिंग करने तुम्हें इठार आउ गोटे नुआ स्लाइड नियो एथिपाई इठार राइट क्लिक कर तापर न्यू स्लाइड उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपार इठार आउ गोटे नुआ स्लाइड आसी जहाँ कि ब्लैंक स्लाइड अटे ये स्लाइड टी सिलेक्ट कर एवं यार स्लाइड डिजाइन को चेंज करने तुम्हें ए स्लाइड ऊपर राइट क्लिक कर तापर स्लाइड डिजाइन ऊपर क्लिक कर तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे यार डिजाइन चेंज करने लोड ऊपर गोटे थर क्लिक कर इठारे कैटेगरी तुम्हें देखिपार बहुत ऑप्शन अच्छी तुम्हें जेकोसी गोटे को सिलेक्ट कर एवं तापाई थिबा टेम्पलेट्स रु जेकोसी गोटे स्लाइड डिजाइन को तुम्हें बाछी पार तापर ओके बटन को प्रेस कर एवं तुम्हें देखिपार से ही स्लाइड रो डिजाइन टी यार प्रीव्यू विंडो आसी जिवो जहाँकि ऑलरेडी सिलेक्ट हो गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखिपार से ही स्लाइड डिजाइन टी तुम्हारा स्लाइड अनुजाई हो सेपरि एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर तापरे फॉर्मेट मेनू को जाए गोटे थर क्लिक कर एबे इठारे स्लाइड डिजाइन उपरे क्लिक कर एबे इठारे अन्य कोनसी स्लाइड डिजाइन आनिबा पई लोड उपरे गोटे थर क्लिक कर तापरे कैटेगरी जो गोटे कैटेगरी को सिलेक्ट कर एवं तापाई टेम्पलेट्स गुड़िक मध्य गोटे को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर एठारे से डिजाइन टी आसी जिवो एबे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखी पारिबो तुम्हारा स्लाइड डिजाइन मध्य से डिजाइन भली हो जाइछि भावे तुम्हें स्लाइड रो डिजाइन को चेंज कर पारिबो आस वर्तमान जानिबा कि एक्सटेंशन मैनेजर रो व्यवहार करी क्यों क्यों काम होई पारिबो तुम्हें एक्सटेंशन मैनेजर रो सहाय्य रे ओपन ऑफिस रो एक्सटेंशन फाइल को लगाई पारिबो रिमूव किंबा हटाई पारिबो एवं अपडेट करी पारिबो तुम्हें गैलरी ऑप्शन रे बहुत गुड़े चित्र को देखि पारिबो जेम गुड़िक एक्सटेंशन रे मध्य एड होई थाए एवं जदि तुमको किसी असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिखो वर्तमान एक्सटेंशन मैनेजर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर इठारे गैलरी ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम आगरे इठारे गैलरी टूल बार ओपन हो जिवो इधर तुम्हें गैलरी ऑप्शन को मध्य क्लिक कर पारिबो ए गैलरी टूल बार रे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार थीम रही एवं इठारे तुम्हें या को सिलेक्ट कर पारिबो जे कोनसी एक्सटेंशन को किंबा तुम्हें निजे मध्य कोनसी एक्सटेंशन तैयारी कर पारिबो एथिपाई तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर एठारे एक्सटेंशन मैनेजर ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे
गोटे ऑप्शन रही गेट मोर एक्सटेंशन ऑनलाइन यहाँ पर क्लिक कर यही लिंक उपर यह द्वारा इंटरनेट पेज ओपन हो तुम्हारे सिस्टम रे इंटरनेट कनेक्शन थिबा आवश्यक। वर्तमान तुम इधर देखि परिबो विभिन्न प्रकार एक्सटेंशन रही जेहेतु आम इम्प्रेस एक्सटेंशन नवाप चाहूँ तेणु इम्प्रेस गोटे थर क्लिक कर एवं इधर तुम्हें देखिपर विभिन्न प्रकार एक्सटेंशन रही एवे इधर गोटे एक्सटेंशन को बाछ जो इधर ऑप्शन अच्छी क्लिप आर्ट गैलरी थीम पाई या को गोटे थर क्लिक कर एवे इधर ऑप्शन रही डाउनलोड एक्सटेंशन ए डाउनलोड एक्सटेंशन ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा यह डाउनलोड होने आसीबो ऑप्शन आसीबो तुम पाखे जो भले तुम वीडियो देखि पार छ एबे तुम्हें देखि पार थुबो इठारे एक्सटेंशन लोड होउची एवं इधर तले तुम्हें देखि पार यह डाउनलोड पई इठारे आसची एवं केते डाउनलोड होई छी एवं केते समय बाकी अच्छी इठारे तुम्हें देखि पार एबे यह डाउनलोड होया पर्यंत वेट करिवो यह डाउनलोड हेबा परे तुम्हें या को ओपन करिवो एबे तुम्हें देखि पारिवो इठारे वर्तमान यह डाउनलोड हो जाए एबे या पर गोटे थर क्लिक कर एवं टास्क बार रु ताको इठारे ओपन कर एबे इठारे ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर एबे इठारे ऑप्शन अच्छे तुम्हें देखि पारिवो एड करिवा पई एड ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो थे एक्सटेंशन गुड़िक रही गोटे एक्सटेंशन को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऊपर गोटे थर क्लिक कर यापर ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर तुम्हें चाहिए रिमूव करी परिबो किंबा डिजेबल करी परिबो एवं चेक फॉर अपडेट्स पे मैं चेक करी परिबो मधे अपडेट पाई एबे आउ थरे एड ऊपर गोटे थर क्लिक कर एबे इठारो गोटे एक्सटेंशन को सिलेक्ट कर तापर ओपन ऊपर क्लिक कर एबे इठारे क्लोज ऊपर गोटे थर क्लिक कर वर्तमान तुम्हें इम्प्रेस फाइल को ओपन कर एवं इधर तुम्हें देखि परिबो ताकु जदि या आसुना प्रथम या को क्लोज करनियो इधर क्लोज बटन ने क्लिक करी या को क्लोज कर तापर आ गोटे नुआ इम्प्रेस फाइल को ओपन कर एथिपई तुमको शिखा जाइथिबा जेकोनसी माध्यम द्वारा तुम्हें इम्प्रेस फाइल को ओपन कर परिबो इधर विंडो ऑप्शन को जाई इधर तुम्हें ओपन ओपन ऑफिस पाको जाई इधर तुम्हें ओपन ऑफिस को ओपन करी परिबो एबे इधर क्रिएट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर गोटे नुआ इम्प्रेस रो फाइल तुम आगर आसी जिवो वर्तमान इधर तुम्हें इनसर्ट करी थिबा एक्सटेंशन इधर आसी जिवो तुम्हें देखि परिबो इधर तुम्हें सर्च करी परिबो सिलेक्ट करी देखि परिबो इठारे एक्सटेंशन गुड़िक आसी तुम्हें देखि परिबो एबे सही एक्सटेंशन मध्यरो जेकोनसी गोटी एक्सटेंशन को तुम्हारा इम्प्रेस फाइल ले इनसर्ट करिया पई ताकु सिलेक्ट कर तापर राइट क्लिक कर
इनसर्ट ऑप्शन को जाओ तापर कॉपी ऊपर क्लिक करो। एबे आई थारे थिबा सबुज बिंदु ऊपर क्लिक करी तुम्हें एहार साइज को बड़ करी परिबो। जो भाई वीडियो रे एहार साइज को इठारे बड़ करा जाइछि तुम्हार आवश्यक अनुसार एहार साइज को तुम्हें रखी परिबो। सेई परी आउ गोटे एक्सटेंशन तुम्हें इठारो सिलेक्ट करो जहाँ को तुम्हें चाहूचो इनसर्ट करिया पई राइट क्लिक करो इनसर्ट ऑप्शन को जाओ कॉपी ऊपर क्लिक करो। एबे यार साइज को बड़ा करो तुम्हें जो साइज चाहूचो एबोले बाबरे से पई आउ गोटे एक्सटेंशन को तुम्हें सिलेक्ट करो एवं ता पई थिबा चित्र ऊपर राइट क्लिक करी इनसर्ट ऑप्शन को जाई कॉपी ऊपर क्लिक करो एवं तार साइज को इठारे बड़ा करि परिबो। एई परि बाबरे तुम्हें एक्सटेंशन मैनेजर ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान ऑटो करेक्ट ऑप्शन विषय रे सिखिबा। कोन तुम्हें कही परिबो ऑटो करेक्ट ऑप्शन द्वारा कोन होई थाए? एहा गोटे एमिती ऑप्शन अटे जहां तुमको जेकोनसी भूल स्पेलिंग को सठिक करिबा पई सहाय्य करि थाए। जदि तुम्हें चाहिबो तेबे सेही शब्द को रखी परिबो जहां को तुम्हें रिप्लेस करिबा पई चाहुछो एवं ताको भविष्यत रे व्यवहार करिया पई ऑटो करेक्ट ऑप्शन रे रखी परिबो। एवं जदि तुमको किछ असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान ऑटो करेक्ट ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। यहाँ पर ऑटो करेक्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो तुम्हें देखि पारिबो तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे पूर्वरु किछि शब्द रहिछि। एबे इठारे तुम गोटे शब्द टाइप करो जो भले कंप्यूटर लिखा जाइछि एभली भाव तुम गोटे शब्द टाइप करो एवं तुम्हें रिप्लेस विथ एई जगह तुम्हें इठारे किछि शब्द टाइप करो जे भले इठारे सी ओ एम टाइप कराइछि तापर इठे न्यू ऊपर क्लिक करो। या द्वारा तुम्हें जदि केबे कंप्यूटर टाइप करुछ या सी ओ एम द्वारा रिप्लेस होइ जइबो। सेई परी या को इठारे डिलीट करो एवं तापर एटा तुम्हें आउ किछि तुम्हें शब्द लिखि परिबो जे मोले इठारे भरत टाइप कराई छि एवं रिप्लेस विथ जगह रे इठारे बी के टाइप करो एवं ताकु सेव करो। एबे तुम्हें देखि परिबो इठारे या आसी जाइ छि एबे न्यू ऊपर क्लिक करो तापर ओके ऊपर क्लिक करो। वर्तमान जो तुम इठारे तुम्हें तुम्हारा स्लाइड रे कंप्यूटर टाइप करुछ एवं तापर तुम्हें स्पेस दउछ तुम्हें देखि परिबो या सी ओ एम द्वारा रिप्लेस हो जाउछि कारण तुम्हें या सेव करिछ। से भली जदि भरत लिखुछ तापर स्पेस दउछ तबे या बी के द्वारा रिप्लेस हो जाउछि कारण या तुम्हें सेव कर रखिछ। एबे टूल्स मेनू को पुनर्बार जाओ ऑटो करेक्ट ऑप्शन को क्लिक करो एवं एठा तुम्हें जा सेव करितिलो ताको इठारु सिलेक्ट करो जो बले इठारे भरत टाइप करितिलो एवं या को इठारु सिलेक्ट करी या को डिलीट करी दियो तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे तो जदि तुम इठारे भरत टाइप करुछ एवं तापर स्पेस दउछ तुम्हें देखि परिबो या रिप्लेस हेउ नाही कारण या सेठारे नाही। एबे पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ तापर ऑटो करेक्ट ऑप्शन को जाओ गोटे थर क्लिक करो। एबे इठारे एक्सेप्शन रे तुम्हें इठारे देखि परिबो विभिन्न ऑप्शन रहिछि इठारे तुम्हें देखि परिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार करि एभली भाव एवं तुम्हें एथिपाई किछि नुआ तयारी करि परिबो मध्य एब्रिविएशंस
जंबले रे cs डॉट टाइप कराई छी एबले एबे टाइप करि परबो तुमे किछि तापर न्यू उपर क्लिक कर एवं एठार तुमे वर्ड्स विथ टू इनिशियल कैपिटल या उपर तुमे सिलेक्ट करि परबो एठार जे कोनसी गोटे को से बळे ऑप्शन रे तुमे देखि परबो विभिन्न प्रकार एठार ऑप्शन रही छी यूज रिप्लेसमेंट टेबल करेक्ट टू इनिशियल कैपिटल कैपिटलाइज फर्स्ट लेटर ऑफ एवरी सेंटेंस ऑटोमेटिक बोल्ड एंड अंडरलाइन यूआरएल रिकॉग्निशन रिप्लेस डैशेस एवं एटर ऑप्शन रही इग्नोर डबल स्पेस एबे तुम्हें रिप्लेस ऊपर क्लिक करो एबे तुम्हें आपको क्लोज करो यही बोली भाव रे तुम्हें ऑटो करेक्ट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो परवर्ती ऑप्शन कस्टमाइज रो अटे कौन तुम्हें जानी छो कस्टमाइज ऑप्शन द्वारा कौन होई था कस्टमाइज ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें मेनू बार को कस्टमाइज करि परिबो एवं तहार ऑप्शन को मध्य कस्टमाइज करि परिबो तुम्हें तुम नाम रे मेनू तैयारी करि परिबो एवं सेठारे कस्टमाइज रो माने हला तुम्हें तुम्हारो आवश्यक अनुसार जेकोसी ऑप्शन को मिसाई परिबो एवं हटाई परिबो जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो वर्तमान कस्टमाइज ऑप्शन रो व्यवहार करी किछि ऑप्शन को लुचाई परिबो किंबा देखाई परिबो मेनू बार प्रथमे ठारे एडिट मेनू को क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो इठार ऑप्शन रहिछि हाइपरलिंक जाकि सो करू नाही एबळे प्रथमे तुम्हें टूल्स मेनू को जाय गटे थरो क्लिक करो तबरे कस्टमाइज ऑप्शन को क्लिक करो एबे इठारे इठारे मेनू ऑप्शन को क्लिक करो एवं इठारे मेनू बार भीतर इठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी एडिट मेनू को गोटे थर क्लिक करो पई एठार जे ऑप्शन गुड़ी को रही इठारे से गुड़ी को लुचाय पई प्रथमे ऑब्जेक्ट ऊपर क्लिक करो तापर मॉडिफाई ऊपर क्लिक करो इठारे डिलीट ऊपर गोटे थर क्लिक करो से परी इठारे हाइपरलिंक पई मॉडिफाई ऑप्शन को जाओ एवं इठारे डिलीट ऊपर गोटे थर क्लिक करो तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थर क्लिक करो तुम एबे देखि परिबो एडिट मेनू को जाई एठारो सेई दुईटी ऑप्शन डिलीट होई जाई छी एबे पुनर्बार तुम्हें टूल्स मेनू को जाई गोटे थर क्लिक करो तापरे इठारे कस्टमाइज ऊपर क्लिक करो वर्तमान तुम्हें इठारे कीबोर्ड ऊपर क्लिक करो इठे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार शॉर्टकट की रही छी एवं ता पर इठे कैटेगरी रही छी एवं फंक्शन रही छी जे हम तुम्हें वीडियो देखि पारु छ एबे इठारे गोटी शॉर्टकट की को सिलेक्ट करो एवं ता को इठारु तुम्हें परिवर्तन करि परियो मध्य एबे मेनू को क्लिक करो एबे इठारे गोटे नुआ मेनू तैयारी करिया पई न्यू ऊपर क्लिक करो एवं मेनू नेम जगार इठारे तुम्हें तुम्हारा नाम लिखि परिबो किंबा जेउ नाम रे मेनू बार तैयारी करिया पई चाहू छ सेही नाम इठे टाइप करो जे बले इठे कंप्यूटर शिक्षा टाइप करा जाय छी एवं मेनू रो पोजीशन पई इठारे तुम्हें अप एरो किमा डाउन एरो को क्लिक करी इठारे पोजीशन सिलेक्ट करी परिबो तापर ओके बटन ऊपर क्लिक करो एबे देखि परिबो इठारे मेनू गुटे तैयारी होई छि कंप्यूटर सेक्शन नामरे एवं एथि पई जे तुमे कंटेंट किछि ऐड करिया पई चाहिबो तेबे इठारे ऐड ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो जेमटे कैटेगरी रही छि कमांड रही छि इठारे
तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार करी इटे ग्राफिक्स एवं ता पय जो कमांड रहिछि ताकु ऐड करिया पय ऐड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो या इठर आसी जिवो से भले फॉर्मेट ऊपर क्लिक करो एवं स्क्रॉल बार को व्यवहार करी इठर किछि कमांड को सिलेक्ट करो तापर ऐड ऊपर क्लिक करो से भले डिक्रीज स्पेसिंग ताकु ऐड करो से भले तुम्हें चाहूतिबा कमांड गुडी को इठर सिलेक्ट करी तुम्हें ऐड करि परिबो तुम मेनू पाई से भले इठारे आउ गोटे कैटेगरी को सिलेक्ट करो एवं ताप कमांड गुड़ी को मध्यरु किछि कमांड को तुम्हें ऐड करो जो भले वीडियो देखा जाइछि से भले टेबल ऑप्शन को जाई इठारु गोटे कमांड को सिलेक्ट करो इनसर्ट रो से भले इनसर्ट कॉलम को सिलेक्ट करो एवं ऐड करो एवं क्लोज बटन ऊपर गोटे थर क्लिक करो या पर ओके बटन ऊपर गोटे थर क्लिक करो वर्तमान तुम्हें देखि परिबो एई थारे गोटे नुआ मेनू तयारी होई छि कंप्यूटर शिक्षा एवं या ऊपर क्लिक करले तुम्हें देखि परिबो एई थारे तुम्हें ऐड करथिबा कमांड गुडी को एठारे आसी जाइछ जे हम भले तुम वीडियो देखि पारुछ वर्तमान तुम्हें पुनर्बार टूल्स मेनू को जाय गटे थरो क्लिक करो तापर कस्टमाइज ऑप्शन को क्लिक करो वर्तमान एठारे तुम्हें ऐड करथिबा नुआ मेनू को कंप्यूटर शिक्षा को सिलेक्ट करो एवं या को जे मॉडिफाई करिया पय चाहुछ एठारे मेनू ऑप्शन को जे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो तापर डिलीट ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एबे ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो एबे तुम्हें देखि परिबो सेही मेनू टी ठारु हटी जाइ छी एही परि भाबरे तुम्हें कस्टमाइज ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो कौन तुम्हें जानी छो आमे ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करी थाउ ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें ओपन ऑफिस रे बहुत ऑप्शन को कस्टमाइज करी परिबो जेमिति की लैंग्वेज थीम फॉन्ट कलर को तुम इच्छा अनुसार सेट करी परिबो जदि तुमको किछ असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो वर्तमान ऑप्शन विषय सिखिबा पई प्रथमे टूल्स मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो ता परे सेठारे ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एठारे तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम्हें देखि परिबो बहुत प्रकार ऑप्शन रही छि एठारे ओपन ऑफिस पाकर थिबा प्लस चिन्ह ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एहारो प्रथम ऑप्शन रही छि यूजर डाटा जेउथरे तुम्हें देखि परिबो एठारे एड्रेस रही एटा तुम्हें एड्रेस दे पारिबो सेई परी परवर्ती ऑप्शन रही जनरल एठारे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न ऑप्शन रही सेई भली परवर्ती ऑप्शन रही मेमोरी एठारे मध्य बहुत ऑप्शन रही तुम्हें देखि पारिबो एथिरे आ गोटे ऑप्शन रही व्यू ए व्यू ऊपर क्लिक करी तुम्हें देखि पारिबो एठारे आइकन साइज एवं स्टाइल तुम एटा रही तुम सिलेक्ट करि परिबो लार्ज एवं हाई कंट्रास्ट से भले इठारे स्केलिंग रही अप एरो की किंबा डाउन एरो की को प्रेस करी तुम्हें यार स्केलिंग दे परिबो एवं मेनू रे इठारे आइकन इन मेनू इटा ऑटोमेटिक हाइड किंबा सो तुम्हें करि परिबो सो किंबा हाइड करि परिबो से भले इठारे ग्राफिक ग्राफिक्स आउटपुट रही सिलेक्शन रही एवं माउस एठारे डिफॉल्ट बटन डायलॉग सेंटर एवं नो ऑटोमेटिक रही तुम्हें सिलेक्ट करी पारिबो एवं ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें जो परिवर्तन करिथिलो ता एठारे अछि से भले एठारे होई जाइ छी एबे पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ तापरे ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो एबे इठारे
तुम्हें आइकन रो स्टाइल किंबा साइज को ऑटोमेटिक करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे तुम्हें देखि परिबो था पूर्व अवस्था को आसी जाइछ। सेई बळी पुनरबार टूल्स ऑप्शन को जाओ, ऑप्शन को क्लिक करो। एबे परवर्ती ऑप्शन रहिछ प्रिंट, एठारे तुम्हें प्रिंटर रो सेटिंग करि परिबो, जे भळी प्रिंटर रिड्यूस ट्रांसपेरेंसी ऑटोमेटिकली किंबा रिड्यूस ग्रेडिएंट को सिलेक्ट करि परिबो। से भळी रिड्यूस बिटमैप्स रहिछ, एठारे तार रिजोल्यूशन को तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो। प्रिंटर वार्निंग रहिछ, एठारे पेपर साइज पेपर ओरिएंटेशन को सिलेक्ट करि परिबो। एबे याको क्लोज करो, पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ, पुनर्बार ऑप्शन को जाओ। एठारे परवर्ती ऑप्शन रहिछ कलर, एठार तुम्हें गोटे कलर को सिलेक्ट करि परिबो, तुम्हें चाहूथिबा जे कोनसी गोटे कलर को। एवं एही कलर पई तुम्हें तुम तरफ रु किछे नाम दे परिबो। एठारे पर्पल को हटाई एठार तुम्हें जे भले सी एस टाइप कराइछि किछे नाम दे परिबो, एवं ताको एठार एड करि परिबो। एड उपरे क्लिक करि से भली मॉडिफाई किंबा तुम्हें एडिट मध्ये करि परिबो। जदि एडिट उपरे क्लिक करूछ एठार कलर आसीबो, तुम्हें इठार गोटे कलर को तुम्हें नहीं पारिबो, तुम्हें चाहूथिबा गोटे कलर को। तापर ओके बटन को प्रेस करो, तुम्हें इठे देखि पारिबो इठे कलर आसी जाइछि, एवं इठारे ताक मध्ये तुम्हें एड करि पारिबो। एड उपरे क्लिक कले इठे ओके बटन को प्रेस करो, इठे गोटे नाम दियो सी एस टू, तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे देखि पारिबो इठे कलर आसी जाइछि, एबे ओके बटन को प्रेस करो। या को चेक करिवा पई लाइन एंड फिलिंग टूल बार को जाओ, कलर ऑप्शन को जाओ। एठार तुम्हें देखि परिबो से दुईटी कलर एठार आसी जाइछि सी एस एवं सी एस टू नाम रे। एबे अन्य ऑप्शन गुडी को देखिवा पई पुनर्बार टूल्स ऑप्शन को जाई क्लिक करो, तापर ऑप्शन को क्लिक करो। एठार परवर्ती ऑप्शन रहिछि फॉन्ट, एठार अप्लाई रिप्लेसमेंट टेबल को क्लिक करो। एठार जे कोनसी गोटे फॉन्ट को सिलेक्ट करो, एभली भाव में जेकोसी गोटे फंट को सिलेक्ट एवं ताकु तुम्हें रिप्लेस कर गोटे फंट स्टाइल अनुजाई। जमती एटार सेंचुरी को एटार एरियल द्वारा रिप्लेस करा एवं फंट ये तुम्हें याकु मध्य ऑटोमेटिक किंबा अन्य कोनसी को तुम्हें सिलेक्ट कर चेंज कर पार एवं साइज को मध्य तुम्हें ये बढ़ाई पार कि कमाई पार। एबे गोटे साइज को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, एठारे टेक्स्ट को किछि सिलेक्ट करो, लाइन किंबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो। तापर फॉन्ट स्टाइल को जाओ, एबे तुम्हें जहाँ कि चेंज करिथिलो ताकु सिलेक्ट करो। जो एटा सेंचुरी को सिलेक्ट करिथिलो तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा अनुसार एटा एठारे होइ जाइछि, एवं आमे याकु एरियल द्वारा सिलेक्ट करथिलु, तेणु एरियल को सिलेक्ट करो। तुम्हें देखिबो तुम्हारो स्टाइल सही भली होई जाइछ। एबे पुनर्बार तुम्हें टूल्स मेनू को जाओ, तापर ऑप्शन को क्लिक करो। एटर परवर्ती ऑप्शन रहिछ सिक्योरिटी, याकु सिलेक्ट करो। तुम्हें देखि पारिबो या एठारे पासवर्ड प्रोटेक्ट होई रहिछ, एवं तुम्हें इठारे पासवर्ड को चेंज करी परिबो किंबा पासवर्ड दे परिबो। एबे इठारे मास्टर पासवर्ड को क्लिक करो, जेहेतु इटा पासवर्ड प्रोटेक्ट अछि इठारे तुम्हें प्रथमे तुम्हारा पासवर्ड को एंटर करो। एभली भाबरे तापरे ओके बटन को क्लिक करो। इठारे पासवर्ड को चेंज करिवा पई ऑप्शन आसीबो, जे तुम्हें चेंज करिया पई चाहिबो चेंज करि परिबो। एबे याकु क्लोज करो। एबे परवर्ती ऑप्शन रही अपीयरेंस, या को क्लिक करो। इठारे स्कीम को ओपन ऑफिस को सिलेक्ट करो, एवं तुम्हें देखि पारिबो इठारे ग्रिड रे इठारे कलर तुम्हें देखि पारिबो इठे डिफेक्टिव कलर दे पारिबो, एवं ग्रिड ऑप्शन को जाई इठारे तुम्हें कलर सिलेक्ट कर पारिबो। इठारे तुम्हें रेड कलर को सिलेक्ट करो,
तापरे इटारे ओके बटन को प्रेस कर। एबे सेही बळी पुनर्बार तुम टूल्स मेन को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर, तापरे ऑप्शन को क्लिक कर। एबे परवर्ती ऑप्शन रही एक्सेसिबिलिटी, एटारे विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें देखि पार, यही ऑप्शन गुड़ी को तुम्हें व्यवहार कर किसी परिवर्तन करी परिवो। से भली इठारे आ गोटे ऑप्शन रही लोड एवं सेव, इठारे प्रथम ऑप्शन रही जनरल, ये तुम्हें देखि पार इटार विभिन्न ऑप्शन रही सेव रे इठारे एडिट डॉक्यूमेंट ऑप्शन रही सिलेक्ट कर पार, ऑलवेज क्रिएट बैकअप कॉपी या सिलेक्ट कर पार, एवं केते मिनिट पर यह ऑटोमेटिकली रिकवरी हे ताटार तुम्हें सिलेक्ट कर पार, एवं ये साइज ऑप्शन रही डॉक्यूमेंट टाइप रही तुम्हें इटे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करी डॉक्यूमेंट टाइप को सिलेक्ट कर पार एवं चेंज कर पार। से भली इटार ऑप्शन रही माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस VBA प्रॉपर्टीज, एवं आ गोटे ऑप्शन रही लैंग्वेज सेटिंग, इटार प्रथम ऑप्शन रही लैंग्वेज, इटारे तुम्हें लैंग्वेज को सिलेक्ट कर पार, एवं लोकल सेटिंग रे इटारे तुम्हें मध्य इटारे लैंग्वेज को सिलेक्ट कर पार क्यों लैंग्वेज तुम्हें चाहछ। से भली इटारे परवर्ती ऑप्शन रही डिफॉल्ट लैंग्वेज, तुम्हें इठारे लैंग्वेज को सिलेक्ट कर पार कि परिवर्तन कर पार। से भले इठारे ऑप्शन रही राइटिंग एड्स, इठारे मध्यम विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें या को इठारु सिलेक्ट कर चेंज कर पार तुम्हें चाहूबा अनुजाई, इठारे विभिन्न ऑप्शन रही तुम्हें ये ऑप्शन गुड़ी को मध्य परिवर्तन कर पार या को टिक कर इटा ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर तुम्हें ताको चेक मध्य कर पार स्क्रॉल बार को व्यवहार कर पार। एथिपाई तापरे इटारे ओके बटन को प्रेस करी तुम्हें ताको सेव कर पार। से भाई परवर्ती ऑप्शन रही ओपन ऑफिस इंप्रेस रो, जो थे प्रथम ऑप्शन जनरल रही टेक्स्ट ऑब्जेक्ट रही सेटिंग रही न्यू डॉक्यूमेंट रही एठारे आ गोटे ऑप्शन रही व्यू, एठारे डिस्प्ले रे क्यों प्रकार व्यू देवा पाई चाहूछो ता एठारे सिलेक्ट करी परिबो रूलर विजिबल। एबे आकु क्लोज कर, एबे तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर, एबे ग्रिड को ऑप्शन को सिलेक्ट कर, तुम्हें देखि परिबो एठारे तुम्हें देथिबा कलर अनुसार ग्रिड हो जाइछि। एबे टूल्स ऑप्शन को सिलेक्ट कर, पुनर्बार ऑप्शन को सिलेक्ट कर, इधर डिस्प्ले टाइप रे रूलर्स विजिबल ऑप्शन को सिलेक्ट कर, गाइड्स व्हेन मूविंग या को सिलेक्ट कर, एवं जदि ग्रिड ऑप्शन को सिलेक्ट करूछ तुम्हें देखि परिबो इधर विभिन्न ऑप्शन रही रिजोल्यूशन रे हॉरिजॉन्टल, इधर तुम्हें अप एरो की को प्रेस करी एको बढ़ाई परिबो, वर्टिकल को मध्य बढ़ाई परिबो, हॉरिजॉन्टल एवं वर्टिकल रो सब डिविजन को सिलेक्ट कर परिबो। से भली सिंक्रोनाइज एठे एक्सेस रही एवं स्नाप रे तुम्हें इठारे सिलेक्ट मध्य करी परिबो तुम्हें चाहूबा अनुजाई चेंजेस करी परिबो, पॉइंट रिडक्शन रे इठारे तुम्हें केते डिग्री देवा पई चाहूछो ता सिलेक्ट करी परिबो, स्नाप रेंज रे इठारे केते पिक्सल देवा पई चाहूछो ता करी परिबो। से भली इठारे व्हेन क्रिएटिंग और मूविंग ऑब्जेक्ट्स ताकु सिलेक्ट करी परिबो, एटे टिक मार्क आसी जीव तुम्हें देखि पारिबो। एबे ओके बटन उपरे क्लिक कर, एबे तुम्हें देखि पारिबो एटारे परिवर्तन सेई बळी होई छी। एबे पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ, तापर ऑप्शन को क्लिक कर, एबे एठारे तुम्हें वर्टिकल को याकू कमाई पारिबो, से बळी सब डिविजन ने मध्य वर्टिकल को तुम्हें कमाई पारिबो, एवं स्नैप रेंज रे तुम्हें याकू मध्य कमाई पूर्व परी करी परिबो।
पूर्व अवस्था को आने वापस एवं ओके बटन को प्रेस करो तुम्हें देखी परिवो यह पूर्व वाली हो जाए कि तुम्हें जो चेंजेस करी थी से अनुजाई हो जाए से भाई पुनर्बार टूल्स मेन को जाओ तापर ऑप्शन को जाओ एवं ऑप्शन रही प्रिंट इटार क्वालिटी तुम्हें सिलेक्ट करी परिवो डिफॉल्ट किंबा ग्रे स्केल किंबा ब्लैक एंड व्हाइट तुम्हें ताकू सिलेक्ट करी परिवो एवं इटार प्रिंट रे पेज नेम डेट टाइम एवं इटार हिडन पेज ऑप्शन रही से भाई पेज ऑप्शन रे इटार रही विभिन्न ऑप्शन तुम्हें ताकू सिलेक्ट करी परिवो इटार आउ गोटे ऑप्शन रही ओपन ऑफिस बेस से भाई चार्ट ऑप्शन रही एवं यार डिफॉल्ट कलर को तुम्हें सिलेक्ट करी तुम्हें चार्ट रो कलर को चेंज करी परिवो जकोनसे कलर को तुम्हें बाछी परिवो इठारे एबे इठारे गोटे कलर को सिलेक्ट करो तापर ओके बटन को प्रेस करो एबे इंसर्ट मेनू को जाओ तापर चार्ट ऑप्शन को क्लिक करो तुम्हें देखि परिवो इठारे चार्ट इनसर्ट हो तुम्हें देखा कलर अनुजाई ताइार हो चाहिए तुम्हें डिलीट कर प्रथम सिलेक्ट करो एवं या डिलीट करो से भाई पुनर्बार टूल्स मेनू को जाओ तापर ऑप्शन को क्लिक करो परवर्ती ऑप्शन रही इंटरनेट यठार चार्ट को क्लिक कर परिवर्तन करी परिवो एबे आकु क्लोज करी दियो एही बोली भावरे तुम्हे विभिन्न ऑप्शन गुड़ी को व्यवहार करी परिवो कौन तुम्हे जानी छो आमे इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार काहीं की करी थाओ जेत्ते बेले तुम्हे स्लाइड शो को चलाओ छो एवं तुम्हे तुम्हारो प्रेजेंटेशन को माउस किंबा टचपैड द्वारा क्लिक करी प्रथम स्लाइड किंबा शेष स्लाइड रु आरंभ करिबा पई चाहुछो सेतेबेले तुम्हें इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबो एवं जदि तुमको किछु असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो वर्तमान इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे एठार तुम्हें प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो जाकि गोटे टाइटल स्लाइड अटे एवं ये टाइटल किसी दि जाए ना तेणु ये किसी टाइटल तुम्हें एंटर करो टाइटल बॉक्स रे जो भाई सी एस टाइप करा करपर या सिलेक्ट करो तापर स्लाइड शो ऑप्शन को जाए क्लिक करो एवं इंटरेक्शन ऑप्शन को ये क्लिक करो तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो इठार ऑप्शन रही एक्शन एट माउस क्लिक ये ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं यठार गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो जो भाई ये सिलेक्ट कराई गो टू लास्ट स्लाइड तापर ओके बटन को प्रेस करो एवं स्लाइड शो करने शॉर्टकट कमांड F5 रो बटन को प्रेस करो एवं यठार सी एस पाख को तुम कर्सर को नियो गोटे छोट हाथर चिन्ह आसीबो तुम्हें यहाँ पर क्लिक कले तुम्हें देखिबो यह शेष स्लाइड को आसी जाउछि एबे एस्केप बटन को दबाओ पुनर्बार प्रथम स्लाइड को क्लिक करो इटा टाइटल को सिलेक्ट करो तापर स्लाइड शो ऑप्शन को जाओ तापर इंटरेक्शन को क्लिक करो एबे इठारे आउ गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो जाकि इठारे सिलेक्ट करो एग्जिट प्रेजेंटेशन यापर ओके बटन को प्रेस करो एवं पुनर्बार स्लाइड शो करने F5 बटन को दबाओ एवं जिते बड़े तुम्हें सी एस पाख को तुम कर्सर ने यहाँ क्लिक करुच तुम्हें देखिपर प्रेजेंटेशन एग्जिट हो जाए पुनर्बार टाइटल को सिलेक्ट करो स्लाइड शो को जाओ एवं इंटरेक्शन को क्लिक कर एवं ये ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं ये आउ गोटे ऑप्शन को सिलेक्ट करो जाकि गो टू डॉक्यूमेंट या को क्लिक कले ये डॉक्यूमेंट ब्राउज करिया पे आसुची ब्राउज ऊपर क्लिक करो एवं यठारू गोटे डॉक्यूमेंट को तुम्हें सिलेक्ट करो यही बॉक्स रूम जहाँ को तुम्हें ओपन करिया पे चाहुछो जेमिती यठार गोटे वीडियो को सिलेक्ट करा जाइछि 3 स्लाइड वीडियो को
तापरे ओपन उपरे क्लिक कर एबे ओके परे क्लिक कर एबे F5 बटन को प्रेस करी स्लाइड शो करिवा पई F5 बटन को प्रेस कर एवं जेते बेले तुमे इठारे CS उपरे क्लिक करूछ तुमे देखि परिबो से वीडियो टी इठारे आरंभ होय होचे प्ले होबा जे वीडियो टी को तुमे ब्राउज करितिलो एबे आको इठारे क्लोज कर दियो तापर एस्केप बटन को दबाओ एही परि भाबरे तुमे इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो कोन तुमे जानिछो आमे स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करि थाउ स्लाइड शो करबा समय रे जदी तुमे तुम्हारा परवर्ती स्लाइड रे टेक्स्ट थिबा इफेक्ट गुडीक व्यतीत सेथिरे आउ किछि इफेक्ट देबा पई चाहुछो तेबे तुमे स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन रो व्यवहार करिबो एवं जदी तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो वर्तमान स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे एडाल तुमे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो जेमबळी वीडियो रे देखा जाय छी या परे तुम्हारा कर्सर किंवा पॉइंटर को स्लाइड शो कुनियो तापरे स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन को क्लिक करो तुम्हें देखि परिवो एठारे लेआउट ऑप्शन पाखरे गोटे बॉक्स आसी छी स्लाइड ट्रांजेक्शन पई एवं एठारे विभिन्न प्रकार स्टाइल रही छी ट्रांजेक्शन पई तुम्हें गोटे गोटे क्लिक करी तुम्हें याको चेक करी परिवो एवं स्पीड रही छी याको तुम्हें स्लो मीडियम करी परिवो एवं मीडियम को सिलेक्ट करो एवं तुम्हें साउंड दे परिवो एठारे विभिन्न साउंड रही छी तुम्हें साउंड दे परिवो से भली द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एति पई एठारे ऊपर गोटे स्लाइड ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करो एवं एठारे स्पीड को सिलेक्ट करी परिवो एवं साउंड दे परिवो एठारे एभळि भाबरे तुम्हें साउंड दे परिवो से भली तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एठारे आउ गोटे तुम्हें स्लाइड ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करो एवं एठारे तुम्हें साउंड दे परिवो तुम्हें चाहुथिबा अनुजाई एठारे किंबा जदि अदर साउंड उपरे क्लिक करूछ तेबे तुम्हें तुम्हारा फाइल रु कोनसी साउंड को तुम्हें दे परिवो एठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम गोटे साउंड को सिलेक्ट करो ओपन करो से साउंड टी एठारे एड होई जिवो किंबा तुम्हें अन्य कोनसी साउंड दे परिवो एठारु एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं स्लाइड शो करिबा पई F5 बटन को प्रेस करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें देइतिबा ट्रांजेक्शन एवं साउंड अनुजाई तुम्हारा स्लाइड शो हेउछि जेम भले तुम्हें वीडियो रे देखि परछो एबे एस्केप बटन को गोटे थार दबाओ एही परि भाबरे तुम्हें स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो कोन तुम्हें जानिछो कस्टम स्लाइड शो कोन अटे जेते बेले तुम पाखरे तुम्हारा प्रेजेंटेशन रे बहुत गुड़े स्लाइड रही थाए एवं तुम्हें सही समस्त स्लाइड गुड़िक मध्यरु स्लाइड प्रेजेंटेशन रे किछि स्लाइड को देखाइबा को चाहुछ सेते बेले तुम्हें कस्टम स्लाइड ऑप्शन रो व्यवहार करिबो आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं कस्टम स्लाइड ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा सिखिबा वर्तमान कस्टमाइज स्लाइड शो ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे आम पाखरे वर्तमान तीनोटी स्लाइड रही छी एबे नुआ स्लाइड इंसर्ट करिबा पई स्लाइड पेन को आसी राइट क्लिक करो तापरे न्यू स्लाइड उपरे क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो ए स्लाइड टी गोटे टाइटल स्लाइड अटे एबे याको ब्लैंक स्लाइड रे परिवर्तन करो एवं ग्रिड को हटाया पई ग्रिड उपरे गोटे थरो क्लिक करो एबे ड्राइंग टूल बार को जाई गोटे शेप को सिलेक्ट करो एवं एठारे गोटे चित्र तैयारी करो से परि तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं याकु मध्यम ब्लैंक स्लाइड करो से परि पुनर्बार ड्राइंग टूल बार को जाई गोटे शेप को सिलेक्ट करो एवं एठारे गोटे चित्र तैयारी करो
এইভাবে ভাবে সেপরি আউটে নুয়া স্লাইড ইনসর্ট কর এবং এতিরে মধ্যে গোটে চিত্র তৈরি করিয়া পাই ড্রইং টুল বার কু যাই গোটে শেপ কু সিলেক্ট কর এবং এইভাবে এটার গোটে স্টার তৈরি কর। বর্তমান আম পাখরে পাঁচটি স্লাইড রয়েছে। বর্তমান আমি কষ্টম স্লাইড অপশন দ্বারা আম পাখরে থিবা পাঁচটি স্লাইড কু আম ইচ্ছা অনুসারে তাহাকু আমি স্লাইড সহরে দেখাই পারিবা। এথিপাই প্রথমে তোমার কর্সর কিংবা পয়েন্টর কু স্লাইড সো অপশন কু নেই গোটিয়ে থর ক্লিক কর। তাপরে এইখানে কষ্টম স্লাইড সো অপশন উপরে ক্লিক কর। তুম আগরে গোটে বক্স ওপেন হব, এখানে নিউ উপরে ক্লিক কর এবং নেম জায়গায় গোটে নাম দিও, এইভাবে ভাবে এটি সি এস টাইপ কর এবং যে স্লাইড তুমি চাহুছ যার পরে প্লে করা তা গোটে সিলেক্ট কর। প্রথমে স্লাইড ওয়ান কু সিলেক্ট কর, এরো উপরে সিলেক্ট কর, এখানে তা আসিযিব। তারপরে পাঁচ নম্বর স্লাইড কু সিলেক্ট কর এবং এরো বটন কু প্রেস কর। তারপরে দুই নম্বর স্লাইড কু সিলেক্ট কর এবং এরো বটন কু প্রেস কর। তারপরে চারি নম্বর কু সিলেক্ট কর, তারপরে এরো বটন কু প্রেস কর সেইপরি সেইপরি। তারপরে তিন নম্বর স্লাইড কু সিলেক্ট কর এবং এরো বটন কু প্রেস কর। এবে তোমার স্লাইড গুড়িক 15243 অনুযায়ী অছি। এবে ওকে উপরে গোটে থর ক্লিক কর। এবে এ সিএস নামরে এটা আসি তুমি দেখি পারিব। এবে স্টার্ট উপরে ক্লিক কর। এবে স্লাইড সরে তুমি সেই স্লাইড গুড়িক দেখি পারিব যে অনুযায়ী তুমি রখিছিল। এইভাবে ভাবে তুমি স্লাইড সো চেক করে পারিব এবং এথিরে তুমি যে স্লাইড কু চাহু নাও তাকু মধ্য তুমি হটাই পারিব প্রেজেন্টেশন ফাইল পাই। এইভাবে তুমি চেক করে পারিব স্লাইড সরে যে স্লাইড গুড়িক যে অর্ডরে তুমি রখিছিল তা এখানে আসিযিব। এবে এসকে বটন কু গোটে থর দবাও এবং তুমি যদি চাহিব তেবে এইখানে ডিলিট মধ্যে করে পারিব। এথিপাই পুনর্বার স্লাইড শো কু যাও, তারপরে এইখানে কষ্টম স্লাইড শো কু ক্লিক কর। এবে এখানে তুমি দেইতিবা কষ্টম স্লাইড কু ডিলিট করে পারিব কিংবা পূর্বর থিবা অপশন কু ডিলিট করে পারিব, এডিট করে পারিব। এবে যদি তুমি ডিলিট করিয়া পাই চাইবো এইখানে তাকু ডিলিট মধ্যে করে পারিব, ডিলিট অপশন কু যে ক্লিক করি তাকু ডিলিট করে পারিব। যে কপি করিয়া পাই চাহুছো এটা কপি করি গোটে কপি মধ্যে পাই পারিব। এবে ইয়াকু ক্লোজ কর। আজির ক্লাস এইখানে শেষ হেলা। তুমি সমস্তে তোমার ফাইল কু বন্ধ কর এবং তোমার কম্পিউটর কু সঠিক ভাবরে বন্ধ কর। আজির ক্লাসরে তুমি টুলস মেনুর কিছু অপশন যেমিতিকি ম্যাক্রো, এক্সটেনশন ম্যানেজর, অটো করেক্ট বিষয়ে শিখিল এবং স্লাইড শো মেনুর কিছু অপশন যেমিতিকি ইন্টারাকশন, স্লাইড ট্রানজিশন এবং কষ্টম স্লাইড শো বিষয়ে শিখিল। কম্পিউটর শিক্ষাকু সহযোগ করিছন্তি